आप सब कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज टुडे आई वांट टू टेल यू अबाउट अनदर न्यू टॉपिक। इन दिस सेशन आई विल टेल यू अबाउट सिंगल प्लेट क्लच। जैसा आप डायग्राम में देख रहे हैं, डायग्राम थोड़ा ब्लैक हो गया क्योंकि मेरे हैंड भी जो ब्लैक हैं आज, तो इसलिए थोड़ा ब्लैक हो गया है डायग्राम। बट आप देख सकते हैं इस डायग्राम में मैं आपको क्लच प्लेट के बारे में बताऊँगा एंड गाड़ियों में क्लच प्लेट क्यों यूज़ की जाती है इसके बारे में बताऊँगा मैं। तो क्लच प्लेट का मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क होता है कि इंजन की पावर को एंगेज एंड डिसएंगेज करना विद गियर बॉक्स। तो जैसे आप देख रहे हैं, तो इसमें मैं ऑल पार्ट्स यहाँ पे हैं मेरे। ये है इंजन शाफ्ट, ये है क्लच प्लेट, देन देयर इज़ अ प्रेशर प्लेट एंड यहाँ फ्रिक्शन लाइनिंग है जो क्लच प्लेट पे होती हैं, सब दिखा रहे हैं। ये क्लच स्प्रिंग मतलब क्लच पे जो स्प्रिंग होती है, ये मेरा फलक्रम है एंड ये क्लच पेडल है एंड हियर इज़ द क्लच शाफ्ट। तो मेरे पास एक गाड़ी थी जो जो क्लच प्लेट है वो कम से कम 1.5 लाख तक किलोमीटर तक चल चुकी है। तो मैंने उसको बदलवाने का सोचा, तो मैंने उसको आज खुलवा लिया है। इससे आपको देख रहे हैं ये इसकी जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये वाली चीज़ इधर हियर, ये मेरी जो है ये है इंजन शाफ्ट है मेरी, या एक सीधा ये क्रैंक शाफ्ट है जो वो आगे का इसके आगे का हमारा फ्लाईव्हील कनेक्ट होता है। जैसे आपके सामने देख रहे हैं, मैंने फ्लाईव्हील नया खुलवा लिया, पुराना है फ्लाईव्हील और मतलब वर्क कर चुका है, तो ये खुलवा लिया मैंने। तो जैसे आप देख रहे हैं, और इसके बाद ये होता है मेरा, ये है क्लच प्लेट है। तो क्लच प्लेट पे क्लच स्प्रिंग होती हैं जैसे आप देख रहे हैं। तो जो स्प्रिंग का इनका वर्क होता है, जो मतलब कि जब क्लच प्लेट एंगेज और डिसएंगेज होती हैं, तो उसमें जो वाइब्रेशन जनरेट होता है उसको कंट्रोल करना। अगर ये नहीं होंगी तो मेरी क्लच प्लेट पर ज़्यादा जोर पड़ेगा, जिसके कारण से वो ब्लॉक भी हो सकती है। मतलब रास्ते में मतलब कि कहीं भी जैसे एंगेज और डिसएंगेज कर रहे हैं हम अपनी क्लच को, तो वो ब्लॉक भी हो सकती हैं, उनकी लाइफ डिक्रीज जाएगी। बिकॉज दिस स्प्रिंग्स जो हमारी क्लच प्लेट की जो होती है लाइफ इंक्रीज होती है, और जो वाइब्रेशन एंड जनरेट उनको कंट्रोल किया जाता है। और फिर इसके बाद हमारी प्रेशर प्लेट होती है, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये मेरी प्रेशर प्लेट है। इसका जो वेट होता है बहुत ही ज़्यादा भारी होता है, इसको उठाना भी इतना आसान नहीं होता। एंड जैसे आप प्रेशर प्लेट देखें, इसके अंदर खुद भी स्प्रिंग्स होती हैं, जैसे आप देख रहे हैं कॉइल स्प्रिंग है इसके अंदर भी, जैसे आप देख सकते हैं, देख सकते हैं। और इसके बाद जो पावर होती है वो मेरी रिलीज बैरिंग्स, जैसे आप देख रहे हैं, इस डायग्राम में आप देखा था, यहाँ पे प्रेशर प्लेट है मेरी, तो मैंने आपको प्रेशर प्लेट दिखाई। तो यहाँ पे जो ये बैरिंग दे रखी है वो रिलीज बैरिंग है, जैसे आप ये देख रहे हैं रिलीज बैरिंग देखते हैं। एंड रिलीज बैरिंग के बाद अब मैं इसके मैं बताना चाहता हूँ कि वर्क कैसे करता है। जब हम क्लच पेडल को क्रैश करते हैं तो क्या होता है, जो क्लच पेडल जैसे हम क्रैश कर दिया तो हमारी जो फोर्स जो होता है रिलीज बैरिंग पे लगता है, जैसे रिलीज बैरिंग पे, तो इसके बाद फोर्स लगने के बाद जो हमारा जो फोर्स लगता है वो हमारा लगता है प्रेशर प्लेट पे। प्रेशर प्लेट पे जो जैसी वो प्रेस होती है तो हमारी जो हमारी जो क्लच प्लेट होती है उसका उसके बीच में गैप बन जाता है, क्लच प्लेट और फ्लाईव्हील के बीच में गैप बन जाता है, जिसके कारण से जो पावर होती है वो फ्लाईव्हील तक ही रुक जाती है इंजन की, वो क्लच प्लेट में ट्रांसमिट नहीं हो पाती, और जिसमें के कारण से जिसके बाद हम अपने गियर शिफ्ट कर सकते हैं। जैसे हम अपना क्लच पेडल से हटा देंगे, पैर हटा देंगे और उसे फ्री कर देंगे, तो जो हमारी जो फ्लाईव्हील होती है वो जो फ्लाईव्हील के साथ हमारी जो क्लच प्लेट होती है वो एंगेज हो जाते हैं, क्योंकि सबसे हमारा रिलीज बैरिंग से फोर्स हट जाता है, और प्रेशर प्लेट से फोर्स हटने के बाद जो फोर्स होता है वो हमारे क्लच प्लेट पे लगता है, जो फिर हमारे फ्लाईव्हील के साथ एंगेज हो जाता है, और देन पावर ट्रांसमिट होती है हमारी गियर बॉक्स की शाफ्ट में। जैसे आप देख सकते हैं ये मेरा गियर बॉक्स है, जैसे आप देख रहे हैं, और फिर गियर बॉक्स की शाफ्ट में ट्रांसमिट हो जाती है, और फिर आफ्टर दैट हमारे आप देखते हैं, फिर देन प्रॉपर शाफ्ट के बाद डिफरेंशियल के बाद रियर एक्सल और फिर रियर व्हील में पावर ट्रांसमिट होती है, जैसे आप देख रहे हैं। एंड और मैं आपको दिखाऊंगा कि गाड़ी के अंदर मेरा क्लच पेडल कहाँ पे होता है। एंड ये मेरी गाड़ी है, जैसे आप देख रहे हैं, और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पे इसमें क्लच पेडल कहाँ पे होता है। फिर का वो लास्ट पर जो पेडल आप देख रहे हैं वो मेरा क्लच पेडल है। जब मैं इसको प्रेस करूँगा तो वो मेरी जो क्लच पेडल होती है, आपको जैसे मैं डायग्राम में बताया था, वो डिसएंगेज हो जाएगी, और जैसे मैं रिलीज़ कर दूँगा, जैसे प्रेस कर दिया तो मेरी जो क्लच पेडल होगी वो डिसएंगेज हो जाती है, और मैं जब रिलीज़ कर दूँगा तो जो हमारी क्लच पेडल होती है वो फ्लाईव्हील के साथ एंगेज होती है और पावर ट्रांसमिट होना स्टार्ट हो जाती है।
thank you guys. Today I told you about the clutch plates and what is the working of clutch plate and why we use the clutch plate in the vehicles. And thank you guys. Please like and share this video and comment me if you want video about another topic, and please subscribe my channel. Thank you guys.